अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सईद है। क्या हाल चाल है दोस्तों। मुझे नहीं पता था कि इतनी बड़ी लीग मेरे हाथ लग सकती है। इन्फिनिक्स नोट 50 आ रहा है, ये तो सबको पता है, लेकिन इन्फिनिक्स नोट 50 दिखता कैसे है और इन्फिनिक्स नोट 50 कब आ रहा है और इन्फिनिक्स में क्या क्या फीचर्स आ रहे हैं, ये सब कुछ आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। क्योंकि इन्फिनिक्स वालों ने ज्यादा चीजें ऑफिशियली कंफर्म कर दी है। 3 मार्च को इन्फिनिक्स एक मुल्क के अंदर लॉन्च होने वाला है। इंडोनेशिया में इन्फिनिक्स नोट 50 सीरीज लॉन्च होने वाला है। यही हमें पता लग गई है कि इन्फिनिक्स में कौन कौन से फीचर्स आने वाले हैं और कौन कौन से कलर्स आने वाले हैं। तो सब कुछ आप लोगों को इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक देखना है और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अब लास्ट ईयर की जो नोट 40 सीरीज थी उसके अंदर जो डिवाइस आई थी वो टोटल 60 डिवाइस थी जो कि पूरी दुनिया में लॉन्च हुई थी। पाकिस्तान में जो मॉडल लॉन्च हुए थे वो 3 थे। नोट 40 था, नोट 40 प्रो था और नोट 40 प्रो 5G था। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि पाकिस्तान में अभी भी 3 मॉडल लॉन्च होने वाले हैं। इन्फिनिक्स नोट 50 सीरीज की सबसे पहले जो है वो डिजाइन लीक हुआ है। बहुत ही अनकन्वेंशनल डिजाइन बनाया गया है और पहले इन्फिनिक्स में ज्यादा लोग इंटरेस्ट नहीं ले रहे थे और अभी बहुत ज्यादा कंपनी इन्फिनिक्स को ही कॉपी करना शुरू कर दिया है। और इन्फिनिक्स नोट 50 में भी कुछ ऐसा होने वाला है क्योंकि यूनिक किस्म का डिजाइन जो है वो लीक हो चुका है। रेयर पर आप लोगों को 3 कैमरा सेटअप का डिजाइन नजर आता है और इन्फिनिक्स नोट 50 में भी आप लोगों को हेलो लाइट जो है वो मिलने वाला है जो इन्फिनिक्स नोट 40 में मिल रहा था। बट डिफरेंट ये है कि वहाँ पे सर्कल दिया हुआ था और यहाँ पे कुछ डिफरेंट शेप दिया हुआ है। बट इंटरेस्टिंग बात यह है कि अभी भी पाकिस्तान में इनका ही 3 वेरिएंट लॉन्च होने वाला है और मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि इन्फिनिक्स इस बार एक बड़ी बैटरी के साथ आएगी, बट इन्फिनिक्स ने एग्जैक्ट अपोजिट चीज की है। बेसिकली बैटरी टेक्नोलॉजी में ज्यादा बेहतरी आई है बट इन्फिनिक्स वालों ने मोबाइल फोन को पतला होने का फैसला लिया है। बट इसके साथ साथ भी आप लोगों को इस मोबाइल फोन में 5100 mAh की बैटरी जो है वो प्रोवाइड की गई है। 5100 mAh बैटरी के साथ साथ ये मोबाइल फोन आप लोगों को 9 mm की थिकनेस जो है ये प्रोवाइड करता है जो कि एक बड़ी बात होने वाली है। और इसके साथ साथ एक और बात, इस मोबाइल फोन में कर्व डिस्प्ले को रिमूव कर दिया है और इन्फिनिक्स नोट 50 प्रो का हाईलाइटिंग फीचर को ऐड कर दिया है। एमोलेड डिस्प्ले के साथ साथ 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट आप लोगों को मिलने वाला है और इसके साथ साथ इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट भी मिल सकता है। इसकी 2 वेरिएंट एक्सपेक्टेड है, एक 5G और दूसरा 4G। और एक और बात ये दोनों वेरिएंट में आप लोगों को फास्ट चार्जिंग भी प्रोवाइड किए गए हैं। 4G वेरिएंट से एक्सपेक्टेड है कि ये आप लोगों को 90 वाट फास्ट चार्जिंग प्रोवाइड करता है और इसके साथ साथ 30 वाट मैग चार्जिंग का टेक्नोलॉजी भी ऐड किए गए हैं। तो ये वायरलेस चार्ज होने वाले हैं और इसके साथ साथ बड़ी बात ये भी है कि इन्फिनिक्स नोट 50 में AI एक बड़ा रोल लाने वाला है। मेरे हिसाब से ये मोबाइल फोन पाकिस्तान का पहला फोन देखने को मिलेगा जिसमें आप लोगों को AI का चैटबॉट मिलने वाला है। आप लोग कहेंगे कि हर मोबाइल फोन में AI आ रही है तो ये कोई बड़ी बात तो नहीं है। तो यहाँ पे मैं ChatGPT और Gemini की बात नहीं कर रहा, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ DeepSeek और वन ऑन बोर्ड की। तो यहाँ पे ये इन्फिनिक्स का अपना ही कुछ फीचर्स ऐड किए गए हैं। बाय द वे, अगर आप लोग स्टोरेज और प्रोसेसर की बात करें तो मेरे हिसाब से नीचे वाले वेरिएंट में आप लोगों को G99 G100 भी मिलेगा। इसके अलावा कुछ ऑप्शन है ही नहीं इन्फिनिक्स वालों के साथ। और इसके साथ साथ 5G वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पे MediaTek 83 होगा या 73 होगा। अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है कि पाकिस्तान में कब लॉन्च होगा, लेकिन जल्द ही पाकिस्तान में लॉन्च होने वाला है। हम वेट करेंगे इस मोबाइल फ़ोन की। और इसके साथ साथ आप लोग क्या राय रखते हैं इस मोबाइल फ़ोन के बारे में कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आप लोग। तो यही था इन्फिनिक्स का वीडियो। जब मोबाइल फ़ोन लॉन्च होगा बाकी उस टाइम पर बात करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।